बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है बोनलेस चिकन फ्राई। ये बोनलेस चिकन मैंने ली है थाई की 2 किलो। ज़रा मोटे मोटे पीसेस काटे हुए हैं, बिल्कुल छोटे छोटे नहीं हैं। मोटे थोड़े से अच्छे रहते हैं कि ये अंदर से ज़्यादा जूसी रहते हैं। और इसमें ये कुछ स्पाइसेस हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है। ये है पेरी पेरी चिकन सीजनिंग और 1 टेबलस्पून तिल है, 3 जिंजर गार्लिक क्यूब्स, नमक, लाल मिर्च और कुटी हुई काली मिर्च, 2 लेमन का जूस, 1 टेबलस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा है विनेगर और 1 टेबलस्पून जो है वो है सोया सॉस। और थोड़ी सी इसमें जाएगी ये वाली चिली गार्लिक स्वीट सॉस, थोड़ा सा ये भी शामिल करूँगी अपने अंदाजे से, बहुत ज़्यादा स्पाइसेस भी ना बने। और ये हैं 3 टेबलस्पून मैदा और 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। अब ये पहले मैं मसाले मिक्स करती हूँ और इसके अलावा इसमें 2 अंडे भी जाएंगे। अब इन मसालों को मिक्स करेंगे। विनेगर, सोया सॉस, लेमन जूस। अब इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। मसाला मिक्स हो गया। अब इसमें चिकन शामिल करके अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। चलें अब मिक्स करते हैं। इसको अच्छी तरह मिक्स करके 3-4 घंटों के लिए रख देंगे फ्रिज में। ये अच्छी तरह इसकी मैरिनेशन हो जाएगी और ये मसाले जो भी हैं सारे इसके अंदर अच्छी तरह मिक्स हो जाएंगे और बहुत ही फ्लेवरफुल मज़ेदार सी हमारी ये चिकन फ्राई रेडी होगी। अब ये जो 2 अंडे मैंने रखे थे ये भी तोड़ लिए, ये भी इसमें शामिल कर लेते हैं और मैदा कॉर्नफ्लावर ये भी डाल देते हैं और इसको अब दोबारा अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करते हैं कि ये मैदा कॉर्नफ्लावर अंडा जो है इसमें अच्छी तरह मिक्स हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चिकन को मैंने मसाले वगैरह लगा के रख दिया था। अब इसकी अच्छी तरह मैरिनेशन हो चुकी है। इसको मैं अब करूँगी फ्राई। थोड़ा सा ऐसे मिक्स कर लेते हैं एक बार फिर और मज़ेदार सी हमारी चिकन जो है बनेगी इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें अब फ्राई करते हैं। चिकन मैंने डाल दिया। अब इसको 3-4 मिनट ईच साइड से फ्राई करेंगे अंटिल इसे गोल्डन ब्राउन मगर मीडियम हीट पे। टर्न ओवर भी करती हूँ। माशाल्लाह ये चिकन हो गई है डन। अब इसको निकालते हैं और बाकी की भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे।
माशाल्लाह चिकन फ्राई जो है वो हो गई है रेडी। ये बच्चों की मोस्ट फेवरेट है। आप भी इस तरह ट्राई करें, जल्दी भी बनती है और मज़ेदार भी। आप मेरा चैनल देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।